ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته ومهاجره وأنصاره ومحبه وأشياعه وأتباعه وعلينا معهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وقال الله تبارك وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگو دوستو بھائیو عزیزو, سب سے پہلے تو ہمیں اپنی اصلاح کی فکر ہے. ہماری نماز, صحابہ نے سب سے پہلے نماز سیکھی, ایمان کے بعد سب سے پہلے نماز کا درجہ ہے اور قبر میں سب سے پہلے نماز کی. جو فرمایا روز محشر کے جا گداز بوت اولی پرشی سے نماز بوت, قیامت کا دن جو جان کو پگھلانے والا ہوگا سب سے پہلے نماز کی پوچھ. اور نماز ایسی چیز ہے, پاک نبی نے ارشاد فرمایا ہے ایمان والے کی معراج ہے. الصلاة نماز کو کہیں, صلاة عربی, الصلاة معراج المؤمنین, ایمان والوں کی معراج ہے. من اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد هدم الدین, یہ حضور نے فرمایا. جس نے نماز کو قائم کر لیا اس نے دین کو قائم کر لیا, اور جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین کو ڈھا دیا, ختم. حضرت پاک نبی نے فرمایا ایک وقت کی نماز کسی نے جان بوجھ کے چھوڑ دی اللہ کا ذمہ اس سے ختم. اتنی اہم چیز, 124,000 انبیاء کو بھیجا, کسی نبی کو پاک نبی کے علاوہ اپنے پاس نہیں بلایا, کسی فرشتے کو نہیں بلایا, حضرت جبرائیل کو بھی نہیں, سب سے بڑے فرشتے, کسی کو نہیں بلایا. حضرت پاک نبی کو بلایا اپنے پاس, اور کہنے کے لیے نماز دینے کے لیے. کتنا قریب کیا, اب حضرت جبرائیل لے گئے براق پہ بٹھا کے, پہلے بیت المقدس تشریف لے گئے, 124,000 انبیاء کو وضو کے ساتھ سب کو صف میں کھڑا کر رکھا اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے, کہ تشریف لے جائیں نماز پڑھا دیں. کون ہے یہ؟ انبیاء کرام ہیں سارے. ہمارے دادا بھی ہوں نظر جی, سب ہوں, میں پڑھاؤں گا دادا بابا ہوتے,
नमाज पढ़ाई, लंबा किस्सा है। कैसी नमाज पढ़ाई होगी, अंबिया ने किस तरह पढ़ी होगी, अल्लाह को नमाज हमें अता फरमा। अभी तो उठक बैठक है, अल्लाह की कसम जिस दिन नमाज आ जाएगी दो रकत पढ़ के जो मांगोगे उसी वक्त मिलेगा। मिला साहब लिखा को, अभी नमाज सीख के दौड़ो। जिसम यहाँ है और दिल वहां है, ध्यान वहां है, ये कोई नमाज है? इसे नमाज नहीं कहते। नमाज की नियत बांध रखी और जिमाई आ रही, बार बार जिमाई आ रही। हुजूर ने फरमाया अत्तफाउब फिस सलात मिन अश्शैतान, नमाज में जिमाई का आना शैतान की तरफ से है हुजूर का इरशाद, रहमान की तरफ से नहीं। ऐसी चीज है नमाज, जिस दिन सीख ली एक बाल के बराबर भी नहीं पीछे हट सकते शरीयत से। अभी तो सैकड़ों मील दूर है शरीयत से, जैसा क्या है शरीयत, क्या हो शरीयत, जो जी चाह रहा वो कर रहे। शादियों में देखो क्या हाल है, अल्लाह कोई मर गया जब देखो क्या हाल है, हर जगह हुक्म टूट रहा। एक शादी का इंतकाल होने लगा, पाक नबी को याद किया, हजरत तशरीफ ले गए, सारे उनको सांस खिंच खिंच के आ रहा जो मौत की अलामत हो, और पाक नबी के चेहरे अनवर की ज़ियारत कर रहे हैं। फिर इतनी देर में मिसाल होंगे, फरमाया अब रोना धोना बंद कर, इतनी देर हुई अभी एक ही मिनट तो हुआ इंतकाल को, रोना धोना बंद कर, सब ने बंद कर दिया। फरमाया इसको नहलाने धोलाने करना, उसका इंतजाम करो, रोने धोने की इजाजत नहीं। और तीन काम करने को फरमाया कि अगर वो किसी ने किए किसी गम के वक्त में तो मेरे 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 में से नहीं है, वो हमारे में से नहीं है, गैरों में से। लैसा मिन्ना मन ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية او كما قال। हमारी जमात से वो आदमी नहीं है जो किसी गम की बात पर गाल पीट पीट के रोवे। आज इसको दिल की तह में बिठाना है अमल की नियत से। मेरी वालिदा का जब इंतकाल हुआ और मैंने आँख बंद की और जबड़े में कपड़ा बांधा तो बहनें भाभी सब मौजूद थी। मैंने कहा जोर से रोने की इजाज़त नहीं है, रोना तो रहमत है, आंसू रहमत है, लेकिन जोर से रोना इसकी इजाजत नहीं। कोई ना रोवे, हम हुजूर के औलाद में हैं, अब्बा भी नहीं देख रहे थे मुझे। फिर पढ़े पढ़ने का लिखने का फायदा क्या होगा अगर वक्त पे काम ना है। सब खामोश हो, हुजूर ने बोला अब सब रोना धोना बंद कर दो, मिलाने दुलाने की तैयारी। इसे कहें दीनदारी, इसे कहें तबलीग। हजरत ने जो भी इरशाद फरमाया वो तबलीग है। सबसे पहले हम अपनी फिक्र करें अपनी इस्लाह की, नमाज हमारी ऐसे होता। शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहले जब मदीना पाक हो के आए तो हजरत शेख से फरमाया मेरे वालिद से, मैं इतने दिन वहाँ रह के आया हूँ, अब देखना मेरे अखलाक में कुछ और सुधार आया, मेरी नमाज में और कुछ सुधार आया, मेरे मामलात में कुछ और सुधार आया। वो हैरान हो रहे पहले से कैसे हैं कि नहीं, अब और कुछ सुधार आया नहीं आया, जबान के अल्फाज सही हुए नहीं हुए, रिया सुमा किब्र ताली ये तो कुछ नहीं है। ये नहीं कुछ नहीं है जी हजरत, कहाँ से होता तवाजो कितनी। बुखारी शरीफ का सबक पढ़ा के आ रहे हैं और उसमें जा रहे हैं मेज चेयर में और पेशाब का तकाजा हो रहा मदारु तलब कदीम से, खादिम से फरमाया अबे चल जल्दी चल, और वो तेज भागे जा रहे हैं तो कुत्ते ने देख लिया, वो आगे भौंकने लगा और साथ साथ चल रहा भौंकता भौंकता। मैं और तुम तसव्वुर नहीं कर सकते उस जिंदगी का, अल्लाह की कसम कुत्ते से फरमाया अपने भाई को क्यों भौंक रहा तू, जब मिले वहां से ऊपर से कुछ। मन तवाज़अ लिल्लाह रफ़अहु अल्लाह व मन तकब्बरा वदअहु अल्लाह, जहां तिगड़मबाजी की जहां तकब्बुर दिखाए बिल्कुल मट्टी हो जाओ, जब फायदा है यहां बैठे अल्लाह मुझे भी तुम्हें भी कर दे। असल तो अमल है।